Welcome to this lecture on Revision of Functions by Dr. Rajesh Singh. Good afternoon, everyone. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. The last time we revised relations, right? Relation on a set or relations from a set A to set B. Today we will revise our functions, and then from the next class, we will start with our syllabus. Okay. So is this whiteboard visible to everyone? Yes, sir. Okay, so we are going to revise functions today. So what is the definition of function? You must have studied. Sir, a relation R from A to B is said to be function if every element in set A has unique element in set B. If there is an element which is related to, there is for each element in A, there is a unique element in B which is related to A. Okay? Corresponding to each element, there is so this is the set. So a function is basically a relation from a set A to set B with an additional condition. So relation, every function is a relation with an additional condition that for each A, there should exist a B. There exists a unique B in B such that A and B are related. That is, AB belongs to the relation F. Okay, and no two ordered pairs in F have the same first element. Okay, basically, एक एलिमेंट किसी दो से रिलेटेड नहीं है. दैट्स वाई द यूनिक. सो फर्स्ट टाइम फर्स्ट कंडीशन इज सेइंग दैट देयर शुड बी सम बी, एंड सेकंड कंडीशन इज सेइंग दैट दैट बी शुड बी यूनिक. ठीक है, ये यूनिक सेकंड कंडीशन यूनिकनेस की बात कर रहा है, और ये फर्स्ट कंडीशन जो है एग्जिस्टेंस की बात कर रहा है यहाँ पे. सो सिंपल वर्ड्स में, अ फंक्शन फ्रॉम ए टू बी is a rule which assigns to each A belonging to A a unique B belonging to B. Okay? So in this case, a function f from A to B is a rule. In this case, we write f of A is equal to B. ठीक है, इसमें ये लिखते हैं B is called image of A, right? B is called image of A. A is called pre-image of B. So what is note? An element can have, each element in A has a unique image in B. Each element in A has a unique image in B. एक तो first property, second for each element B in B there exist three possibilities. There are क्या possibilities होती है, three possibilities. The first, there is no pre-image, मतलब वो किसी का भी इमेज नहीं है. That element is not an image of any element in A. Second, exactly one pre-image. And third, more than one pre-image. Is it fine? So there may be no pre-image, exactly one pre-image, or more than one pre-image. Is it fine?
Yes. ए के अंदर कोई भी एलिमेंट उठाओगे तो उसका एक इमेज होगा ही, बट बी के अंदर कोई भी एलिमेंट उठाओगे तो हमारे पास तीन पॉसिबिलिटीज आती हैं. सो फर्स्ट इज दैट देर में बी नो प्री इमेज, मतलब वो किसी का भी इमेज नहीं है वो एलिमेंट. दूसरी पॉसिबिलिटी आती है कि देर इज एग्जैक्टली वन प्री इमेज. एंड तीसरी पॉसिबिलिटी आती है दैट देर इज मोर देन वन प्री इमेज. ठीक है, इज इट फाइन? इज इट फाइन एवरीवन? Yes, sir. Okay. Yes, sir. और so अब क्या होता है? डोमेन क्या होगा हमारा? डोमेन इज द सेट ए, कोडोमेन इज द सेट बी, एंड रेंज इज द सेट ऑफ इमेज ऑफ एफ, इमेजेस, ऑल इमेजेस ऑफ एफ. रेंज ऑफ एफ इज द सेट ऑफ ऑल images of F, which is the set of all FA A belonging to A, or we can write it as set of all B belonging to B, such that B is equal to FA for some A belonging to A. Is it fine? So range of function is always a subset of range, is also denoted by, it is also denoted by F of A. So is tarah se bhi denote karte hain range of f को, f of a which is equal to range of f is this. ठीक है, अब हमारे पास हमने अभी देखा कि we have three possibilities. अगर कोई भी एलिमेंट b के अंदर है, so we have three possibilities: no pre-image, exactly one pre-image, more than one pre-image. So अगर ऐसा कुछ होता है तो क्या होगा? अगर किसी कोई एक ऐसा एलिमेंट एग्जिस्ट करता है जिसका कोई भी pre-image नहीं है, तो उस फंक्शन को क्या बोलते हैं हम? वो फंक्शन क्या होगा या क्या नहीं होगा? So in possibilities के उस पे we have types of functions. ठीक है, इसी के उस पे types of functions. Types of, what are the types of functions? Sir, one one, many one, on two and into. Yes. So first is one one function. इसमें क्या होगा? इनमें से कौन सी चीज होगी? सर, एवरी एलिमेंट ऑफ ए विल हैव एन इमेज इन बी. नहीं नहीं, वो तो होता ही, ये तो हो गई, ये तो इन तीनों में कौन सी कंडीशन? एग्जैक्टली वन प्री इमेज. हर एक एलिमेंट इन बी विल हैव एग्जैक्टली वन प्री इमेज, सो दूसरी कोई पॉसिबिलिटी नहीं बचती है. ठीक है, सो इन दिस केस, सो एफ फ्रॉम ए टू बी is called a one one function if each element in A B, if for each element in B, each element B in B, we have only two possibilities. First, B has no pre-image. ठीक है, so इस केस में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें. The second, B has exactly one pre-image. More than one नहीं हो सकता. ठीक है, वन वन कंडीशन, वन वन है तो मोर देन वन प्रीमेज किसी का भी नहीं हो सकता. इसको इस तरह से लिख सकते हैं कि एफ एक्स इक्वल टू एफ वाई इंप्लाइज एक्स इक्वल टू वाई. ठीक है, इज इट फाइन? ठीक है, इससे इससे कैसे इंप्लाई हो रहा है? देखो, इससे ये हो रहा है, B has exactly one pre-image का मतलब क्या है कि अगर ये होता है, इसका मतलब इससे ये imply कैसे हो रहा है? देखो, अगर x कोई दो x not equal to y है तो उनके images भी different होंगे, क्योंकि तभी otherwise क्या होगा? अगर ये दोनों same हो गए तो that means कि इसके दो pre-images आ गए.
ठीक है, अगर ये एफ एक्स इक्वल टू एफ वाई है, इक्वल टू बी है, तो देन एक्स एंड वाई आर प्री इमेजेस ऑफ बी. सो हमारे पास क्या है कि एग्जैक्टली वन प्री इमेज, सो एक्स शुड बी इक्वल टू वाई, इसलिए हम ये लिखते हैं. ठीक है, सो इसलिए इसको इस तरह से लिखते हैं वन वन फंक्शन में, दैट इज एफ एक्स इक्वल टू एफ वाई इम्प्लाइज एक्स इक्वल टू वाई. सो आइदर ये प्रूव करते हैं और वी राइट इट एज x not equal to fy, y implies fx is not equal to fy. So ये दो condition होती है कि one one function है अगर उसके कोई भी preimage नहीं है या एक ही preimage है, किसी भी element की more than one preimages नहीं हो सकती, basically हमारे पास ये है. ठीक है, so ये third condition नहीं possible है, third condition नहीं possible है हमारे पास. ठीक है, is it fine, one one function is clear. सो हम जनरली लेकिन फॉर्मूला ये वाला यूज करते हैं, हम एफ एक्स इक्वल टू एफ वाई लेते हैं एंड वी ट्राई टू प्रूव दैट वी गेट एक्स इक्वल टू वाई, मतलब कि उनकी प्री इमेजेस भी सेम आ रही है, अगर दो इमेजेस सेम है तो उनकी प्री इमेजेस भी सेम आ रही है, हमें बस ये प्रूव करना होता है. ठीक है, इज इट फाइन, यस इज इट फाइन, यस सर. ओके, नाउ सेकेंड टाइप इज many one function sir, many one function. So at least one LE. So इसमें क्या होगा, तीनों possibilities आ जाएंगी, इसमें क्या होगा f from a to b is many one function. If there exists B belonging to B such that B has at least two preimages. ठीक है, दो तो हैं ही कम से कम इसके preimages. So एक element ऐसा B के अंदर मिल जाएगा जिसके दो preimages होंगे. ठीक है, is it fine? That is f is not 1 1. Is it fine everyone? And third aata hai apna, third type is onto function. In tino mein se kya hoga onto mein? Kya hoga ya kya nahi hoga? Onto ke liye kaun si condition hogi ya kaun si condition nahi hogi? नो प्री इमेज वाला कुछ नहीं रहेगा, कोडोमेन इक्वल टू रेंज होता है ऑन टू में, सो कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं रहेगा जिसका कोई प्री इमेज ना हो. ठीक है, सो एफ फ्रॉम ए टू बी इज सेट टू बी ऑन टू फंक्शन इफ ईच बी बिलोंगिंग टू बी हैज ओनली टू पॉसिबिलिटीज. First, B has exactly one preimage, and second, B has more than one preimage. Zero preimage wala wo nahi rahega. Is it fine? ऐसा कोई भी एलिमेंट नहीं होगा जिसका कोई प्रीमेज ना हो. ठीक है, दैट इज एवरी एलिमेंट इन बी हैज एट लीस्ट वन प्रीमेज. ठीक है, इज इट फाइन, और इसको इन अदर वर्ड्स कोडोमेन which is equal to b is equal to range of f which is equal to f of a. ठीक है, so codomain should be equal to range of f, so every element in b is an image of some element. Yeah, that is every element in b is an image of
some element in A. Is it fine? Yes, sir. On to is clear. Yes, पढ़ लेना examples वगैरह, ठीक है? So I'm not going to do the examples right now. So examples को book से पढ़ लेना. Now what is the difference between relation and function? अभी हमने discuss करा क्या होता है relation? Difference between relation and functions? Sir, every function can be relation, but every relation can't be function. Yes, why? क्या condition extra है हमारे पास function में? Sir, for example, in a relation it contains more than one pre-images, but in function it doesn't. दो चीजें होती हैं relation और function में difference between relation and function. दो चीजें होती हैं, दो major चीजें होती हैं और वही दो होती हैं बस, ठीक है? तो difference. So relation function, okay, from a to b. इसमें क्या होगा, domain is a subset of A, so it can be a proper subset of A also, ठीक है? But here domain has to be equal to A, ठीक है? इधर क्या है कि हमारा डोमेन जो है दैट कैन बी अ प्रॉपर सबसेट ऑफ ए. सो ऐसा भी नहीं है, मतलब कुछ एलिमेंट्स हम एक ही छोड़ भी सकते हैं जिनकी कोई इमेजेस ना हो, ठीक है? बट यहाँ पे जो है डोमेन शुड बी इक्वल टू ए, ठीक है? एंड सेकंड इज कि यहाँ पे क्या है कि एन एलिमेंट इन ए कैन हैव more than one image, ठीक है? But here each element in A has exactly one image, ठीक है? So यहाँ पे possibility है कि हमारे पास एक से ज्यादा images भी हो जाए, but यहाँ पे we will have only one image. Is it fine? Yes, so these are the two differences. यहीं पे definition में यही दो differences हैं. So note, every function is a relation, but a relation need not be a function. Examples you can easily make. बस यही दो condition करनी है. तो मैं क्या करना होगा, या तो domain को proper subset of A कर दो, या किसी एलिमेंट के दो इमेजेस कर दो, तो वो अपने आप ही तुम्हें डिफरेंस दिख जाएगा, ठीक है? इज इट फाइन? यहाँ पे क्या है, डोमेन जो है सबसेट ऑफ ए होता है, तो वो ए भी हो सकता है या उसका सबसेट भी होता है. फंक्शन में डोमेन जो है वो पूरा ए का ए, पूरा ए होता है तुम्हारा डोमेन, ठीक है? और यहाँ पे एवरी एलिमेंट इन ए कैन हैव मोर देन, वो ईच एलिमेंट, देयर माइट एग्जिस्ट सम एलिमेंट इन ए व्हिच कैन हैव मोर देन वन इमेज. और यहाँ पे क्या है कि ईच एलिमेंट इन ए विल हैव एग्जैक्टली वन इमेज. सो इन दोनों में से कोई भी एक कंडीशन सेटिस्फाई कर दो तो अपने आप ही तुम्हारा रिलेशन और फंक्शन डिफरेंट हो जाएगा, ठीक है? इज इट क्लियर? यस सर. ओके, अब क्या है कि अब क्वेश्चन आता है कि हाउ टू फाइंड डोमेन ऑफ एनी गिवन फंक्शन, ठीक है? फंक्शन अगर डोमेन गिवन नहीं है तो कैसे फाइंड करोगे? यस, सो बेसिकली
basically we have to determine values of x for which the rule given for a function is well defined. ठीक है, so well defined कब कब होता है, जो basic सबसे चीज check करते हैं हम. Yes. अगर स्क्वायर रूट के अंदर x है तो वो क्या x होना चाहिए? So square root is defined only for positive values. ठीक है, so एक तो ये point देखना होगा. ठीक है, so हमें देखना है अगर square root के अंदर कुछ भी है तो उसको positive करना है. Second, the points to keep in mind while finding domain of a function. ठीक है, so we have to keep some certain points in mind. So हमें पता है कि हम square root का अगर negative number का square root लोगे तो complex number आता है, right? और हम real चीजों पे काम कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे, हमें क्या करना होगा, we have to ensure that anything within the square root should be positive. ठीक है, first rule तो यही है. then second क्या होगा, denominator should not be equal to zero, so we have to ensure that denominator does not get zero. ठीक है, so एक ये भी ensure करना होगा, denominator should not be equal to जीरो है. ठीक है, सो इस केस में भी वी विल गेट इनटू अ प्रॉब्लम. सो हमें क्या एंश्योर करना होगा कि डिनोमिनेटर इज नॉट जीरो. एंड थर्ड एक और चीज होती है, लॉग इज डिफाइंड, लॉगरिथमिक इज डिफाइंड फॉर पॉजिटिव वैल्यूज ऑफ ओनली पॉजिटिव वैल्यूज. ठीक है, इज इट फाइन? So, इस तरह की कुछ चीजें देखनी होंगी हमें अगर डोमेन फाइंड करना है. ठीक है, इज इट फाइन? यस, इज इट फाइन? यस सर, क्लियर. ओके, सो लेट मी गिव यू एन एग्जांपल फॉर दिस. सो यू हैव टू डिटरमाइन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज द डोमेन ऑफ दिस फंक्शन. और भी सर्टेन पॉइंट्स होते हैं लेकिन ये बेसिक कॉमन पॉइंट्स हैं जो चेक करने होते हैं. और तो बहुत सारी चीजें होती हैं कई बार चेक करने को, बट जनरली जो तुम्हारे क्वेश्चंस आएंगे वो यही चेक करने को आएंगे. सो फाइंड द डोमेन ऑफ द फंक्शन एफ एक्स इक्वल टू 1/x प्लस 1/log 2 माइनस एक्स. सो बताओ क्या होगा. पहले तो 1/x कहाँ पे डिफाइन होगा, सबसे पहले इसको चेक करो. इससे हमें क्या पता चलता है, 1/x है तो यहाँ पे हमें x नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए, राइट? सो एक पॉइंट तो जीरो को तो हटाना पड़ेगा हमें. फिर अब इस पे आ जाओ, इस टर्म पे, ये कब डिफाइंड है? सो यहाँ पे फर्स्ट लॉग जो है वो पॉजिटिव वैल्यूज पे डिफाइंड है, तो 2 माइनस एक्स शुड बी ग्रेटर देन जीरो, दैट मीन्स x शुड बी लेस देन 2. ठीक है, यस. और दूसरी चीज, लॉग जो है वो ये डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए. लॉग जीरो कब होता है? लॉग 1 इज जीरो, राइट? सो 2 माइनस एक्स शुड नॉट बी इक्वल टू 1. सो दैट मीन्स योर एक्स शुड नॉट बी इक्वल टू 1, राइट? सो इसलिए हमारे पास डोमेन क्या होगा हमारा? डोमेन में तीन चीजें आ गई हमारे पास. डोमेन में ऑल दोज एक्स बिलोंगिंग टू आर such that पहला क्या है कि x should not be equal to zero, दूसरा क्या है x should be less than 2,
एंड तीसरा क्या है, एक्स शुड नॉट बी इक्वल टू वन. सो कौन सा है इन तीनों में से ऐसा डोमेन? थर्ड वाला से, थर्ड सी. ठीक है, इज इट फाइन? सो इस तरह से यू कैन इजिली फाइंड डोमेन, डोमेन ऑफ एनी गिवन फंक्शन. ठीक है, सो इस तरह से. सो यू विल हैव टू चेक कि कौन से पॉइंट्स पे डिफाइंड है, कौन से पे नहीं डिफाइंड है. ओके, अब इसका बताओ मुझे, फाइंड द डोमेन ऑफ एफ एक्स इक्वल टू टू एक्स प्लस थ्री. इसका क्या डोमेन होगा, जल्दी से बताओ. सर सेट ऑफ ऑल रियल नंबर्स सर. क्यों? यस, सेट ऑफ ऑल रियल नंबर्स. ठीक है, क्योंकि ये तो हर जगह डिफाइंड है, एक्स 2x plus 3, ये तो सब जगह डिफाइंड है, ना कुछ डिनोमिनेटर में है, ना कुछ स्क्वायर रूट में है, ना कुछ लॉग में है. सो दिस इज डिफाइंड एवरीवेयर, राइट? ये पॉलिनोमियल फंक्शन है, पॉलिनोमियल हर जगह डिफाइंड होते हैं. यस, इज इट फाइन? यस सर. ओके, अगर एंड gx equal to x square minus 4 by x minus 2. What about this? Sir, all real number except 2. नहीं नहीं, इसका पूरा ही है. क्योंकि all real number sir. All real number sir. All real. First you will have to simplify it. So this is your x plus 2, x minus 2 upon x minus 2. So ऐसे एकदम से जल्दी से देख के मत कर देना. पहले देख लेना कि ये simplified form में है कि नहीं है. So you will see that x minus 2 gets cancelled. So this is x plus 2. So, all real. So, domain of G is equal to set of all real numbers. Yes? Fine. So, domain निकालना आ गया. Codomain तुम्हें पता ही है. Range कैसे निकालोगे? किसी function का range निकालना है. So, range of function is कि कौन-कौन सी values उसमें आ रही हैं. ठीक है? So, उसके लिए क्या करोगे? You will take y equal to fx. To find, next is how to find range of a function. How to find range of a function. ठीक है, so इसके लिए क्या करोगे? Yes, take y equal to fx and try to express it in the form x equal to gy. ठीक है, so इसको इस form में convert करने की कोशिश करो और देखो किस values of y के लिए ये domain, तुम्हारे domain में values x की आ रही हैं. ठीक है, so basically ये करना होगा तुम्हें. And check for what values of y gy belongs to domain. ठीक है, so हमें ये काम करना होगा. अगर हमें किसी भी फंक्शन का range find करना है तो what we will have to do, we will have to find values of y for which our this gy belongs to domain of f. So for example find the range of the function. Simple function लेते हैं. fx equal to 2x plus 3. ठीक है, so we have taken this function. So क्या करोगे solution? So let y equal to fx. ठीक है, y equal to fx लो, which is equal to 2x plus 3. Now try to express this in terms of x. Oh, in terms of y. So x को in terms of y करोगे तो क्या जाएगा ये 1/2 y minus 3. ठीक है, तो इसका डोमेन क्या था हमारा? सेट ऑफ ऑल रियल नंबर्स है. सेट ऑफ, अब ये कौन सी वैल्यूज के लिए R में बिलोंग करता है? यस, ये हर एक वैल्यू ऑफ y के लिए R में बिलोंग करेगा.
कोई भी वाई लोगे, कोई भी रियल नंबर लोगे, तो वो ये जो पूरा बन के आएगा वो भी रियल नंबर आएगा. सो विच बिलोंग्स टू आर फॉर ऑल वाई बिलोंगिंग टू आर. सो रेंज ऑफ range of f is equal to r. ठीक है, ये पूरा ही r आ गया. यह सीधे इस function की, इस function का domain try कर लो find करने का. लेकिन कई बार क्या होता है कि इसका domain पूरा नहीं दिया होता है, कुछ दिया होता है, तो इसलिए हमें ये check करना होता है for what values of y this belongs to the domain of x or domain of f. ठीक है, is it fine? Yes sir. So इस तरह से you have to इसके कुछ क्वेश्चंस कर भी लेना, मतलब तुम्हारे 12th 11th 12th की बुक्स में होंगे ये क्वेश्चंस. सो जस्ट गिव इट अ ट्राई. ठीक है, अच्छा एक बाइजेक्टिव फंक्शन रह गया, 1 1 एंड ऑन 2. ठीक है, हमने टाइप्स ऑफ फंक्शन करे तो वी लेफ्ट वन टाइप व्हिच इज 1 1 एंड ऑन 2 फंक्शन या बाइजेक्टिव फंक्शन. 1 1 को क्या कहते हैं, मैं इसको 1 1 बाइजेक्टिव फंक्शन. इंजेक्टिव फंक्शन, इंजेक्टिव कहते हैं. ठीक है, वन वन वी आल्सो कॉल इट एज इंजेक्टिव, ऑन टू को वी कॉल इट एज सब्जेक्टिव. ठीक है, एंड देन वी हैव बाइजेक्टिव फंक्शन और वन वन एंड ऑन टू फंक्शन. इसमें क्या होगा, देखो वन वन में क्या हो रहा था हमारे पास, तो नो प्री इमेज या एग्जैक्टली वन प्री इमेज, और ऑन टू में क्या हो रहा था, वन प्री इमेज और टू मोर देन वन प्री इमेज. तो वन वन और ऑन टू दोनों एक साथ है तो क्या होगा, दोनों का इंटरसेक्शन लेना है. वन वन भी होना चाहिए, ऑन टू भी होना चाहिए. वन वन में जीरो या वन, और ऑन टू में वन या तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एग्जैक्टली वन प्री इमेज. ठीक है, तो फंक्शन f फ्रॉम a टू b इज कॉल्ड बाइजेक्टिव फंक्शन इफ इट इज बोथ वन वन एंड onto, that is for each b belonging to b there exists, there is exactly one pre-image, there is exactly har ek ke liye ek pre-image hoga, one pre-image. तो हर एक एलिमेंट का प्री इमेज है और हर एक एलिमेंट का एग्जैक्टली वन प्री इमेज है. ठीक है, सो उस केस में वन वन एंड ऑन टू हो जाता है. सो लेट मी गिव यू जस्ट एग्जांपल कि कौन सा वन वन होगा, कौन सा ऑन टू होगा और कौन सा बाइजेक्टिव होगा, जल्दी बताना उसे. दिस वन इज वन वन राइट, व्हाट अबाउट ऑन टू, इज इट ऑन टू? No sir, into. Not on to. Why it is not on to? कि 36 का कोई भी pre-image नहीं है. So if you see each element has either zero pre-image, so इसमें zero pre-image है या exactly one pre-image. ठीक है, so one one not on to. What about this? Sir, many one on to. Yes. Many one and on to. क्योंकि दोनों के pre-images हैं and इसके दो प्री इमेजेस हैं, सो इट इज नॉट वन वन क्योंकि दिस एलिमेंट हैज टू प्री इमेजेस. व्हाट अबाउट दिस सर, बाइजेक्टिव वन वन ऑन टू फंक्शन? यस, वन वन एंड ऑन टू बाइजेक्टिव, क्योंकि एक तो हर एक का प्री इमेज है और हर एक का एग्जैक्टली वन प्री इमेज है. ठीक है, इज इट फाइन? Yes.
नेक्स्ट आता है इनवर्स ऑफ अ फंक्शन. अब जैसे हमने बाइजेक्टिव कर लिया तो इनवर्स ऑफ अ फंक्शन, व्हाट इज इनवर्स ऑफ अ फंक्शन? अच्छा पहले इनवर्स डिफाइन करने से पहले वी विल हैव टू डिफाइन कंपोजिशन ऑफ टू फंक्शंस. कंपोजिशन क्या होता है? सो लेट अस डिफाइन कंपोजिशन ऑफ टू फंक्शंस. So let f and g be two functions. ठीक है, f is function from a to b, g is function from b to c. So एक का domain, एक का codomain, दूसरे का domain होना चाहिए. एक का sorry range, दूसरे का वो होना चाहिए. मतलब एक का इस एक का अपना codomain, दूसरे का domain होना चाहिए, तभी हम define कर पाएंगे composition of two functions. ठीक है, so ये कैसे define होता है? F is a function from A to B, G is a function from B to C. Then the composition of F and G, okay, so G of F is a function from A to C. And how it is defined? So first you take the value, so jaise A tumne pick kara A ke andar, so first you will take A to B using F and B se C pe le jaoge using G. So isliye G of F, so G of FA is equal to C. So it is called G of FA. So पहले F को ऑपरेट करोगे फिर G को ऑपरेट करोगे. So इस तरह के फंक्शन को हम कहते हैं कॉम्पोजिशन ऑफ टू फंक्शंस. ठीक है, yes, G of FX is equal to G of FX is equal to G of FX. So first we will take the value of FX और फिर FX को G पे अप्लाई करके हम नई वैल्यू निकाल लेंगे. ठीक है, is it fine? Yes. Yes, sir. Okay, so this is called composition of two functions या product of, इसे product भी कहते हैं. ठीक है, लेकिन हमारे पास दो type के product होते हैं. इसको composition product कहते हैं और एक और product होता है point-wise product. Point-wise product. ठीक है, so what it, इसमें क्या होता है? इसमें domain हमारा दोनों का same होना चाहिए. So f is a function from a to b. And g is a function from a to ठीक है, जो भी मतलब इसमें r ले रहे हो यहाँ पे, क्योंकि अभी इसका कोडोमेन बड़ा हो सकता है दोनों का प्रोडक्ट लेने के लिए. so g is a function, then f dot g is a function from a to r such that f dot g of x equal to fx into gx. ठीक है, सो मल्टीप्लाई हो जाता है. ठीक है, fx into gx. ठीक है, सो दिस इज कॉल्ड कॉम्पोजिशन. ओ लगा देते हैं तो कॉम्पोजिशन हो जाता है और डॉट लगा देते हैं तो ये हो जाता है. सो देयर आर टू टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट. एक कॉम्पोजिशन प्रोडक्ट होता है. ठीक है, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड प्रोडक्ट ऑफ फंक्शन एंड दिस इज ऑल्सो कॉल्ड प्रोडक्ट. सो ये पॉइंट वाइज प्रोडक्ट है, मतलब सेम पॉइंट पर मल्टीप्लाई हो रहा है. और कॉम्पोजिशन मतलब पहले f ऑपरेट हो रहा है फिर g ऑपरेट हो रहा है. ठीक है, इज इट फाइन? जैसे फॉर एग्जाम्पल इफ यू हैव एफ एक्स इक्वल टू 2x प्लस 3 एंड जी एक्स इक्वल टू 4x प्लस 5. ठीक है, देन जी क्योंकि दोनों का डोमेन और वो आर है तो जी ऑफ एफ ऑफ 5 इज इक्वल टू जी ऑफ एफ ऑफ 5 विच इज इक्वल टू जी ऑफ 2 इंटू 5 प्लस 3. राइट, एफ ऑपरेट होगा. So this is g of 10 plus 3, 13. So this is 4 into 13 plus 5, which is 13 into 4 is 52 plus 5, 57, right? Or you can also find f of g of 5, which is f of g 5, which is f of, so ab pehle g ka rule apply करेंगे. सो दिस इज 4 इंटू 5 प्लस 5 विच इज 20 प्लस 5 25 एंड एफ ऑफ 25 इज 2 इंटू 25 प्लस 3. सो विच इज 53. ठीक है, सो एफ ओ जी इज नॉट इक्वल टू जी ओ एफ. एक तो यहां से हमें ये पता चल रहा है और साथ में अगर पॉइंट वाइज प्रोडक्ट निकालें अब एफ डॉट जी ऑफ 5, सो ये क्या होगा?
this will be f of 5 into g of 5. So this is 2 into 5 plus 3, 4 into 5 plus 5. So this is 10 plus 3, 13 into 25. So 250 plus 75 is 325. ठीक है, सो दिस इज पॉइंट वाइज प्रोडक्ट. सो उस पॉइंट पे दोनों मल्टीप्लाई हो जाते हैं दोनों वैल्यूज और ये कॉम्पोजिशन हो गए. दिस टू आर कॉम्पोजिशन. ठीक है, इज इट फाइन एवरीवन? ये दोनों डिफरेंट प्रोडक्ट्स हैं और ऐसे जी डॉट फाइव भी यही होगा. G dot F5 भी सेम ही आ जाएगा क्योंकि G of 5 into F of 5 सेम वैल्यूज आ जाएंगी, which is 25 into 13, which is 325. So इसमें ये दोनों सेम होते हैं बट यहाँ पे अलग होते हैं. So note that. G of F need not be equal to F of G, but FG is equal to GF. ये composition product हो गया, ये पॉइंट वाइज प्रोडक्ट हो गया. ठीक है, सो वी हैव टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट. इज इट फाइन? अच्छा, इनवर्स फंक्शन रह गया, इनवर्स को भी डिफाइन कर लेते हैं, देन वी विल फिनिश, हमारा रिवीजन खत्म हो जाएगा. तो इनवर्स जो है वो कॉम्पोजिशन से ही डिफाइन होता है, इनवर्स ऑफ अ फंक्शन. तो क्या होती है डेफिनेशन इनवर्स की, कोई बताएगा? अगर हमारा जैसे ये ए है, दिस इज बी. So if f is a function, sir, from a, yes. Sir, inverse function would be from a function from b to a. Yes. So agar f is from a to b, then inverse function will be from b to a. Such that kya hoga? Such that f of g. So g of f tumhara kya hoga? G of f will be. G of f will be identity function of a and f of g will be identity function of b. Okay, that is g of fx is equal to x and f of g x is equal to x. Kai book mein is tarah se likh dete hain, this is wrong. Writing this is equal to wrong. Is tarah se likhna is wrong. Kyunki kya hota hai ki ye jo x hai, this x is coming from b and this x is coming from a. So, जब तक ये दोनों सेट सेम नहीं है ए और बी, सो इस तरह से लिखना सही है, इस तरह से लिखना इज रॉन्ग. ठीक है ना, क्योंकि इफ यू सी ए से बी है हमारा, दिस इज अवर ए, ठीक है, दिस इज अवर बी. सो एफ इज दिस एफ, और जी क्या करेगा, वो बी से ए है, जी इज फ्रॉम बी टू ए. सो जी ऑफ एफ इज फ्रॉम ए टू ए. सो ये ए के एलिमेंट को ए के एलिमेंट पे ले आ रहा है और ये आइडेंटिटी हो जाता है. सो दिस इज identity of a. अगर g is called inverse, if g is inverse of f, और similarly अगर g inverse of f होता है तो f inverse of g होता है. so ये भी साथ में होता है. ठीक है, अगर ये b है, ये a है, so this is our g and then a to b is our f, right? so then this will be, so इस तरह से उल्टा, क्योंकि पहले ये ऑपरेट होगा फिर ये ऑपरेट होगा f of g. सो पहले g ऑपरेट होता है फिर f ऑपरेट होता है, इसलिए हम इसे इस तरह से लिखते हैं, f of g लिखते हैं. एंड दिस विल बी आइडेंटिटी ऑफ b, क्योंकि ये b के एलिमेंट को b पे ले जा रहा है. ठीक है, सो दिस इज एलिमेंट ऑफ b. सो राइटिंग दिस इज रॉन्ग, इस तरह से लिखना इज रॉन्ग, अनलेस योर डोमेन एंड कोडोमेन आर सेम सेट. ठीक है, सो इस तरह से लिखना हमेशा, इस तरह से लिखना, या इस ये सबसे अप्रोप्रिएट डेफिनेशन होती है. यहाँ से ये पता चल रहा है कि ये भाई आइडेंटिटी फंक्शन ए पे ए के ऊपर है और ये वाला आइडेंटिटी फंक्शन बी के ऊपर है. सो इसका डोमेन जो है, इसका डोमेन और कोडोमेन बी है, इसका डोमेन और कोडोमेन ए है. ठीक है, नोट दिस इज रॉन्ग डेफिनेशन अनलेस both domain and codomain of f are
सेम, ठीक है? यस सर। ठीक है, सो ये इंपॉर्टेंट है, इसको कई बुक्स में क्या करते हैं, दे राइट इट लाइक दिस और वो गलत हो जाता है, क्योंकि दिस डेफिनेशन इज ओनली ट्रू व्हेन बोथ योर डोमेन एंड कोडोमेन इज सेम। ठीक है, इनवर्स ऑफ फंक्शन, इनवर्स ऑफ अ फंक्शन, सो इनवर्स, अगर किसी फंक्शन का इनवर्स निकालना है तो वही काम करना होगा जो हम रेंज निकालने में काम करते हैं। ठीक है, सो दिस इज डेफिनेशन, सो जी इज कॉल्ड इनवर्स ऑफ एफ, इनवर्स ऑफ एफ एंड इट इज डिनोटेड बाई एफ इनवर्स। ठीक है, इस तरह से लिखते हैं इसको, एफ के ऊपर माइनस वन, वन बाई एफ नहीं, इट इज एफ ऑफ एफ टू द पावर माइनस वन। ये दोनों अलग फंक्शन है, एफ इनवर्स एंड वन बाई एफ, दीज आर टू डिफरेंट फंक्शन। ठीक है, कभी इनको सेम मत कर देना, नंबर्स में सेम होता है क्योंकि नंबर में एक्स इनवर्स इज वन बाई एक्स, बट फंक्शन में दीज आर टू डिफरेंट फंक्शन। ठीक है, जैसे अगर तुम एफ एक्स इक्वल टू एक्स देखो तो इसका एफ इनवर्स इज द सेम फंक्शन एक्स, लेकिन वन बाई एफ एक्स इज वन बाई एक्स, सो दीज आर टू डिफरेंट फंक्शन। ठीक है, सो कभी इनको सेम मत कर देना, इज इट फाइन? यस सर। चलो एक फंक्शन का इनवर्स भी निकाल के दिखाते हैं, देखते हैं, ये दिस इज द क्वेश्चन। सो यहाँ पे क्या करना है, वी हैव टू फाइंड एफ इनवर्स ऑफ जी इनवर्स, सो फर्स्ट वी हैव टू फाइंड एफ इनवर्स एंड वी हैव टू ऑल्सो फाइंड जी इनवर्स एंड देन वी हैव टू फाइंड देयर कॉम्पोजिशन। ठीक है, सो इसमें तीन चार काम है, सो इसमें सब कुछ हो जाएगा सॉल्यूशन। सो एफ इनवर्स को फाइंड करने के लिए क्या करना होगा, टेक वाई इक्वल टू टू एक्स प्लस थ्री, सो यहाँ से एक्सप्रेस इट इन टर्म्स ऑफ वाई, so this will be 1 by 2 y minus 3, so f inverse of x is 1 by 2 x minus 3 for all x in R, yahi ho jata hai ye wala function. theek hai, then define, take y equal to g inverse ko nikalne ke liye again take y equal to 3x minus y, so isko express karoge to kya aayega, x equal to 1 by 3 times y plus 1, right? So g inverse of x is 1 by 3 times x plus 1. इस फॉर्मूले में डाल दो, so for all x in R again, so f inverse of g inverse x क्या हो जाएगा, is equal to f inverse of g inverse x, which is equal to f inverse of 1 by 3 x plus 1. ठीक है, अब यहाँ पे जी एफ इनवर्स में ये अप्लाई हो जाएगा, सो एक्स एक्स की जगह ये पूरा आ जाएगा, सो इट विल बी 1 बाई टू 1 बाई थ्री एक्स प्लस 1, सो एक्स की जगह ये पूरा आ गया एंड देन व्हाट इज देयर माइनस 3 इज देयर, सो यू विल हैव माइनस 3। ठीक है, सो सिंप्लीफाई इट और एलसीएम लोगे तो ये x प्लस 1 माइनस 9, सो इट इज x माइनस 8 बाई 6, तो विच इज द करेक्ट आंसर, बी इज द करेक्ट आंसर। ठीक है, इज इट फाइन? जैसे जैसे रेंज निकालते हैं उसी तरह से इनवर्स भी निकल जाता है, यू टेक y इक्वल टू दिस एंड ट्राई टू एक्सप्रेस दैट इन टर्म्स ऑफ, सो ट्राई टू एक्सप्रेस x इन टर्म्स ऑफ y और फिर उसके बाद वो तो ये जो भी ये रूल आता है दैट इज योर इनवर्स फंक्शन। ठीक है, इज इट फाइन? यस सर, दिस मच इज एनफ। ओके, सो एनी क्वेश्चंस? ओके, सो एज देयर नो क्वेश्चंस आई एम एंडिंग दिस क्लास, सो टुमारो, फ्रॉम टुमारो वी विल स्टार्ट अवर सिलेबस। ठीक है, सो रिवीजन अब हमने खत्म कर लिया, नाउ वी विल स्टार्ट अवर syllabus. Okay. Bye everyone, have a good day. Bye sir. Thank you for watching this video. To stay updated, please subscribe to our YouTube channel Cosmos Learning. Happy learning through Cosmos Learning.
To watch more, click on any of these cards. Thank you once again.